Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dear students, I hope that you all are fine by the grace of Allah Almighty and taking care of your health and your family. Yes students, मुझे उम्मीद है कि आप लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे और अपना काम प्रॉपरली कर रहे होंगे, बहुत ध्यान से और नीटली कर रहे होंगे. And do you remember what we did in the last class? Yes, we have started short and long vowels and we have done practice of reading different words and sentences having long and short vowel A and E. जी, हमने long and short sound की practice कर ली है A और E की. And now we are moving towards the third vowel I. Yes, what we have to do? We have to practice today short and long sounds of vowel I. So take out your book, Iqra Phonic Reader, book 1. Yes students, open your book, page number 29, in which we have to practice different words having short sound of vowel I. And क्या होती है short sound I की, जो कि उसकी first sound होती है, और long sound क्या होती है, जो कि second sound होती है. ठीक है, तो जो first sound है वो क्या है? First sound of I is E. First sound of I is E. So we have to practice using this sound. Yes, start reading with me without ungluing. Ungluing के बगैर हम प्रैक्टिस करने की कोशिश करेंगे. बट इफ़ यू फाइंड एनी डिफ़िकल्टी, अगर कोई मुश्किल पेश आए तो आप अनग्लू करके यानी ब्रेक करके साउंड्स को अलग अलग करके पढ़ के और फिर उसको मिला सकते हैं. सो लेट्स स्टार्ट रीडिंग. फर्स्ट वर्ड इज विक. फर्स्ट वर्ड इज विक. Second word is Tim. Tim. As you can see, आप लोगों ने देखा कि इन दोनों वर्ड्स में जो फर्स्ट लेटर है वो अपर केस लेटर है. इट मीन्स दैट इट इज़ अ प्रॉपर नाउन, यानी ये किसी शख्स, जानवर या जगह का नाम है या किसी चीज़ का नाम है. अब हम रीडिंग करेंगे तो हमें पता चलेगा कि ये किसका नाम है. नेक्स्ट वर्ड इज़ रिग. रिग. देन वी हैव kit. Next word is fix. Fix. Then big. Big. Now moving to the picture sentence. Here we have a picture in which what is going on, क्या हो रहा है. देखते हैं सेंटेंस में क्या लिखा है. Yes, Vic fixes rigs. विक फिक्सेस रिग्स. जी, विक का क्या काम है? ही फिक्सेस रिग्स. फिक्स मीन्स टू रिपेयर समथिंग, किसी चीज़ की मरम्मत करना. और रिग्स किसे कहते हैं? अ टाइप ऑफ ट्रक. एक ट्रक होता है जिसमें कि ट्रैक्टर भी अटैच होता है, उसको रिग कहते हैं. यस स्टूडेंट्स, नाउ ऑन पेज नंबर 30 यू कैन सी टू मेन हेयर. नाउ वी कैन रीड द सेंटेंस. विक इज़ द फ्रेंड ऑफ टिम. नाउ हमें पता चल गया है कि यहाँ पर जो दो पीपल दिखाए गए हैं उनमें से एक का नाम है विक और दूसरे का नाम है टिम. ठीक है. नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट सेंटेंस. टिम हैज़ अ बिग रिग. टिम हैज़ अ बिग रिग. टिम के पास क्या है? एक बड़ा रिग है, यानी बड़ा ट्रक है. नेक्स्ट पिक्चर शोज दैट विक हैज़ अ बिग किट. विक हैज़ अ बिग किट. क्या नज़र आ रहा है हमको पिक्चर में कि विक के पास क्या है? एक बड़ी किट है. किट किस चीज़ की किट है ये? यस, टूल्स की किट है. किट जो है वो किसी भी चीज़ की हो सकती है. मेकअप किट भी होती है ना. इसी तरह जिस चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा चीज़ें मौजूद हों, मेडिसिन्स की भी किट होती है. इसी तरह इन द सेम वे विक हैज़ अ बिग किट ऑफ टूल्स. मूविंग टू द नेक्स्ट पिक्चर. विक एंड टिम फिक्स द रिग. विक एंड टिम फिक्स द रिग. Now we can see that
2 men are fixing the rig. यहाँ पर 2 आदमी और विक और टिम जो हैं दोनों रिग को यानी कि ट्रक को जिसके साथ ट्रैक्टर भी अटैच होता है उसको फिक्स कर रहे हैं. Now moving to the long vowel sound of I. Yes, now we have to use the second sound which is the name of the letter. और क्या होता है? Name of the letter क्या है? I. इसी साउंड को हमें प्रोनाउंस करना है और यूज़ करना है. Now the first word is jive. First word is jive. Jive is also the name of a person. Next word is Nile. Third word is Mike. Next word is vibe. मैजिक ई का रूल फॉलो हो रहा है. ई साइलेंट हेयर. ई को हमें प्रोनाउंस नहीं करना है और इस ई ने क्या किया है? फोर्स कर दिया है जो वाउल है उसको कि वो अपना नेम प्रोनाउंस करे, अपना नेम प्रोड्यूस करे. ठीक है, यानी कि अब इसका फर्स्ट साउंड सेकंड साउंड में चेंज हो जाता है और ये कौन करता है? मैजिक ई. अभी तक हमने जितने 4 वर्ड्स रीड किए हैं आपने देखा कि वो सब कैपिटल से हैं और अब आपको आइडिया हो गया होगा कि वाई दे आर रिटन इन कैपिटल. बिकॉज दे आर प्रॉपर नाउन यानी ये किसी शख्स, चीज़, जगह या जानवर का नाम है. मूविंग टू द नेक्स्ट वर्ड बाइक. बाइक. साइड. साइड. नाउ let's read the sentence. Yes, which is written according to the picture. Picture के according जो sentence है अब हम वो read करते हैं. जी, what can we read? Jive has a bike. Jive के पास क्या है? एक बाइक है जैसा कि आपको पिक्चर में नज़र आ रहा है. Now students, on page number 32 we have some more sentences with more pictures. जी, हमें कुछ मज़ीद sentences नज़र आ रहे हैं और हमें किसकी प्रैक्टिस करनी है? लॉन्ग वाउल की. लॉन्ग वाउल कौन से लेटर का? आई का. जी, और ये कौन सा साउंड प्रोनाउंस कर रहा है? ये अपना नेम प्रोनाउंस कर रहा है. क्यों? क्योंकि इसके साथ मैजिक ई है. ठीक है. He rides the bike. He rides the bike. As you can see in the picture that he means a boy or a man is riding a bike. In the next picture क्या नज़र आ रहा है? Nile likes Jive's bike. नाइल को क्या पसंद है? जाइव की बाइक पसंद है. जी. मूविंग टू द नेक्स्ट पिक्चर. जाइव एंड नाइल राइड द बाइक. जाइव और नाइल क्या कर रहे हैं? बाइक राइड कर रहे हैं यानी बाइक चला रहे हैं. जाइव एंड नाइल राइड द बाइक यानी बाइक की सवारी कर रहे हैं. बाइक डज नॉट राइड ऑन टाइल्स. बाइक डज नॉट राइड ऑन टाइल्स. जी, बाइक कहाँ नहीं चलती? टाइल्स पे, जिसको हम टाइल्स कहते हैं, आपने देखे होंगे यकीनन. टाइल्स पे नहीं चलती. बाइक does not ride on tiles. Okay students, this is all for today. Now what you have to do, आपको क्या करना है? You have to read each page at least 3 times. हर पेज को 3 times रीड करना है, अच्छे से प्रैक्टिस करनी है. और अगर आपको किसी भी वर्ड को रीड करने में प्रॉब्लम हो तो आपको वीडियो दोबारा देखनी है और फिर ख़ुद से रीड करके देखना है. ठीक है. See you in the next class. Till then, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.